अल्लाह की बनाई एक ऐसी ताकतवर मखलूक जिसके आगे इंसान भी बेबस नजर आता है। हार्पी ईगल ये दुनिया के सबसे खतरनाक परिंदों में से एक है। इसकी लंबाई तकरीबन 3 फीट और पंखों का फैलाव 7 फीट होता है। इसके पंजे 4 इंच लंबे और ताकत इतनी कि 530 PSI का दबाव डालकर इंसानी खोपड़ी भी तोड़ दे। यह परिंदा मामूली शिकार नहीं करता बल्कि बंदर और स्लॉथ जैसे बड़े जानवरों का शिकार करता है। एक बार कुछ साइंटिस्टों ने जब सिर्फ 2 हार्पी ईगल्स को एक आइलैंड पर छोड़ दिया जहां सिर्फ बंदर ही बंदर थे, तो सिर्फ 1 साल में ही वहां आधे बंदरों की आबादी खत्म कर दी। इसीलिए इसे वर्ल्ड मोस्ट डेंजरस बर्ड भी कहा जाता है।